हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। अभी मैं कुछ दिन पहले प्रोज एंड कॉन्स का वीडियो बनाया, ओनरशिप रिव्यू का वीडियो बनाया हूँ मैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक और कॉन इस कार का, एंड उसका सॉल्यूशन भी बताऊंगा। ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, कुछ भी मतलब नहीं है, बस इसमें आपको एक बार सर्विस सेंटर विजिट करना पड़ेगा अगर ये प्रॉब्लम है तो आपके में। होता है कि ये जो आपके में आवाज़ आती है, ये बहुत कंफर्टेबल है, बट ये और दूसरे डोर पर नहीं आती, वो देखिए। बट इसमें तो आप सर्विस सेंटर में बता देंगे इसको टाइट करने के लिए, तो वो टाइट करके इसको दे देंगे। फिर बाकी म्यूज़िक सिस्टम जब आप प्ले करते हैं बेस वाले सॉन्ग, तो कोई प्रॉब्लम नहीं जाती इसकी। फिर भी आप उनको बता देंगे तो ये टाइट कर देते हैं। तो जैसे कि आपने देखा होगा, को पैसेंजर साइड वाली डोर एंड ड्राइवर साइड वाली डोर में दोनों में कितना डिफरेंस है। दोनों ही बहुत यूज़ हुए हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ ड्राइवर साइड वाली डोर ज़्यादा यूज़ हुई है तो उसमें आवाज़ आ रही है। सब डोर्स यूज़ हुए हैं, मेन को पैसेंजर वाली डोर भी काफ़ी यूज़ हुई है, बट उसमें कोई भी आवाज़ नहीं, आपने सुना होगा। तो ये ड्राइवर साइड वाली डोर में थोड़ा लूज़ हो गया है, अंदर से नट जो उसका लगा होगा लूज़ हो गया होगा, तो इसके कारण आवाज़ आ रही है। बट जब आप डोर ओपन करते बंद करते तो ये आवाज़ थोड़ी मतलब मज़ा नहीं आता ना। तो प्रीमियम कार में बैठे तो आप इसको सर्विस सेंटर में दिखा सकते हैं अगर आपकी कार में ऐसी कोई आवाज़ आ रही है। तो ये था एक छोटा सा वीडियो गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर वीडियो पसंद आएगा प्लीज़ सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को।